डियर स्टूडेंट्स, प्रिय छात्र छात्राओं एवं अनुराग देवताओं। मैंने देवता राक्षस कहा? नहीं सर, मैंने इम्प्रोवाइज किया। नहीं चाहिए, जितना कहा उतना ही, एज इट इज, वर्ड टू वर्ड, वाद अनुवाद। क्या? वाद अनुवाद, दैट्स राइट, ठीक है। टुडे, आज इज आवर कॉलेज एनुअल डे। महाविद्यालय की बरसी है। यू नो, तुम नहीं हो। इट्स नॉट नो, इट्स नो। ये नहीं है, ये नहीं है। इट्स नॉट एनो नो, इट्स KNOW नो। ये ना ह बड़ी की मात्रा नहीं है। ये ना ह बड़ी की मात्रा नहीं है। यू आर मिस्टेकन। तुम गोलगोबर कर रहे हो। शट अप। चुप रहो। नॉट देम, यू। तुम नहीं, तुम। नॉट मी, यू। मैं नहीं, तुम। ओके, कॉम्प्रोमाइज। ठीक है, समझौता। द होल कॉलेज कॉलेज में